السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. محترم سامعين، آج کے درس کا موضوع ہے وہ کام جس کے کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. کل تک کے درس میں آپ نے یہ سماعت فرمایا تھا کہ روزہ کس چیز سے ٹوٹ جاتا ہے، لیکن آج انشاءاللہ جس چیز پر گفتگو ہوگی اس کا تعلق ان اعمال سے ہے جس کے کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. تو سب سے پہلا مسئلہ، جو عمل روزے کی حالت میں جائز ہیں اور جن سے روزے نہیں ٹوٹتے ہیں وہ آپ کے سامنے آ رہے ہیں. سب سے پہلا مسئلہ، مسواک کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. روزے کی حالت میں مسواک کرنا جائز ہے. ترمذی کی حدیث ہے، حدیث نمبر 23. زید بن خالد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں: لولا ان اشق علی امتی لامرتہم بالسواک عند کل صلاۃ. ہر نماز سے پہلے اگر میری امت پر مسواک کرنا دشوار نہ ہوتا، مشکل نہ ہوتا، تو میں اس کا حکم دے دیتا. اللہ کے نبی اس حدیث کے اندر مسواک کی اہمیت کو بیان فرما رہے ہیں. اسی طریقے سے ابو داؤد کے اندر بھی حدیث ہے، حدیث نمبر 2364. حضرت عامر بن ربیع اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ رائی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یستاکو وہو صائم. اللہ کے نبی کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ روزے کی حالت میں مسواک کر رہے تھے. اس حدیث پر، جو دوسری حدیث میں نے پڑھی ہے، اس پر کلام ہے، اور یہ حدیث ضعیف ہے، لیکن امام ترمذی اس حدیث کو صحیح کہتے ہیں. بہرحال، تو تمام دلیلوں کو سامنے رکھتے ہوئے مسئلہ یہ معلوم چلتا ہے کہ روزے کی حالت میں مسواک کرنا جائز ہے. یہ الگ بات ہے کہ کچھ ائمہ نے اور کچھ علماء نے اس کو درست نہیں کہا ہے، لیکن اکثر علماء کا یہ کہنا ہے کہ مسواک روزے کی حالت میں کر سکتے ہیں اور اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. اب سوال یہ ہے کہ مسواک تو کرنا جائز ہے، کہ ٹوتھ پیسٹ بھی کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، روزے کی حالت میں ٹوتھ پیسٹ بھی کرنا جائز ہے، لیکن بچنا زیادہ بہتر ہے. اگر آپ نہ کریں تو زیادہ اچھا ہے، لیکن اگر آپ ٹوتھ پیسٹ کرتے ہیں تو اس کو ہم ناجائز نہیں کہہ سکتے ہیں، اس کو ہم حرام نہیں کہہ سکتے ہیں، لیکن بچنا زیادہ اچھا ہے. تو معلوم یہ چلا کہ مسواک روزے کی حالت میں کر سکتے ہیں، روزہ نہیں ٹوٹے گا، اور ٹوتھ پیسٹ بھی کر سکتے ہیں، لیکن بچنا زیادہ اچھا ہے. دوسرا مسئلہ، خاص کر ان لوگوں کے لیے جو شادی شدہ ہیں، کیا جنابت کی حالت میں روزے کے لیے جو سحری کی گئی ہے اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا؟ جی نہیں، بالکل نہیں. جنابت کی حالت میں روزے کے لیے جو سحری کی گئی ہے اس سے روزہ ٹوٹے گا نہیں، بلکہ روزہ آپ کا پورا ہوگا. یعنی ایسے سمجھیے کہ ایک آدمی نے رات میں اپنی بیوی سے ملاقات کی، ہم بستری کی، اور وہ صبح اٹھا، اس نے سحری کر لی. سحری کے بعد اس نے غسل کیا، اور غسل کرنے کے بعد وہ نماز پڑھنے چلا گیا. اس نے حالت جنابت میں روزے کے لیے سحری کی ہے، تو کیا اس کا روزہ نہیں ہوگا؟ جی نہیں، اس کا روزہ ہوگا، بالکل ہوگا، کمپلیٹ ہوگا اس کا روزہ، کوئی مسئلہ نہیں ہے. جنابت کی حالت میں روزے کے لیے سحری کھا سکتے ہیں، اور یہ کام کرنا جائز ہے. بخاری کی حدیث ہے، حدیث نمبر 1925. حضرت عائشہ فرماتی ہیں: کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یدرکہ الفجر وہو جنب من اہلی ثم یغتسل ویصوم. اللہ کے نبی جنبی ہوتے، آپ ناپاک ہوتے، آپ فجر میں اٹھتے اور آپ ثم یغتسل ویصوم، آپ غسل فرماتے اور آپ روزے کی نیت کرتے، یعنی آپ سحری کر چکے ہوتے تھے اور پھر آپ روزے کی نیت کرتے. تو اللہ کے نبی کی اس حدیث سے معلوم یہ چلا، اگر کوئی آدمی رات میں اپنی بیوی سے ہمبستری کرتا ہے اور وہ صبح سحری کھا کر کے غسل کرتا ہے، تو اس کا روزہ ہوگا، کوئی مذائقے کی بات نہیں ہے، لیکن اس کو چاہیے کہ نماز کے لیے اس کو غسل کرنا پڑے گا. سحری کے لیے غسل شرط نہیں ہے، لیکن نماز کے لیے غسل شرط ہے اگر جنبی ہے. تو جنابت کی حالت میں روزے کے لیے سحری کرنا جائز ہے، اور یہ کام کرنا جائز ہے. دوسرا مسئلہ، روزے کی حالت میں اگر احتلام ہو جائے، جسے نائٹ فال کہا جاتا ہے، جو اکثر رات میں ہوتا ہے لیکن کبھی کبھی دن میں بھی ہو جاتا ہے، آدمی سو گیا اس کو نائٹ فال ہو گیا، احتلام ہو گیا، روزے کی حالت میں اگر احتلام ہو جاتا ہے یا مزی نکل آتی ہے، تو روزہ نہیں ٹوٹے گا. بخاری کی حدیث ہے،
हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद फरमाते हैं, अस्सौम मिम्मा दखला वलैसा मिम्मा खरजा, किसी चीज के दाखिल होने से रोजा टूटता है ना कि किसी चीज के निकलने से रोजा टूटता है। तो मालूम ये चला कि एहतलाम होने से और मनी निकलने से रोजा नहीं टूटता, लेकिन अगर कोई जानबूझकर अपनी मनी निकालता है और इस्तिमना बिलियत के ज़रिए वो अपनी मनी निकालता है तो उसका रोज़ा टूट जाएगा, लेकिन एहतराम अगर होता है अपने आप मनी निकल आती है तो रोज़ा नहीं टूटेगा। इमाम इबन हज़्म ज़ाहिर रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब अल महल्ला बिल आसार में फरमाते हैं कि एहतलाम होने से रोज़ा नहीं टूटेगा क्योंकि नबी अकरम ने इसे हराम करार नहीं दिया है। कोई ऐसी हदीस नहीं मिलती है जिसमें अल्लाह के नबी ने यह कहा हो अगर रोज़े की हालत में एहतलाम होता है तो रोज़ा टूट जाता है। ये हदीस, कोई ऐसी हदीस मिलती नहीं है, इसीलिए अगर रोज़े की हालत में एहतलाम होता है तो रोज़ा नहीं टूटता है, और यही फतवा इमाम इब्ने बाज़ रहमतुल्लाह अलैह का भी है। चौथा मसला, रोज़े की हालत में आप अपनी बीवी का बोसा ले सकते हैं, अपनी बीवी से बोसो किनार कर सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि आपको अपने नफ्स पर कंट्रोल हो। ऐसा नहीं कि आप बोसो किनार करते करते उस हद तक चले जाएँ कि जिस पर कफ़ारा है, लिहाजा बोसो किनार तक महदूद है, उसके आगे नहीं बढ़ सकते हैं। बुखारी की हदीस है, हदीस नंबर 1927, हज़रत आयशा फरमाती हैं कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युकब्बिलु व युबाशिरु व हुवा सायमुन, अल्लाह के नबी बोसा लेते आप, और मुबाशरत का मतलब होता है कि आपका जिस्म हमारे जिस्म से टच होता इस हाल में कि अल्लाह के नबी रोज़े से होते थे। तो इससे मालूम हुआ अगर कोई आदमी रोज़े की हालत में अपनी बीवी का बोसा लेना चाहे या अपनी बीवी के साथ एक बिस्तर पे सोना चाहे तो सो सकता है, कोई हर्ज नहीं। हज़रत आयशा ये भी कहती हैं अल्लाह के नबी लोगों में सबसे ज़्यादा कंट्रोल करने वाले थे, अपने नफ्स पर काबू रखने वाले थे। तो रोज़े की हालत में बोसो किनार तो जायज़ है, लेकिन अगर आपको डर यह है कि बोसो किनार अगर मैं करता हूँ तो उस हद तक पहुँच जाऊँगा, तो बेहतर यह है कि बोसो किनार से बचना चाहिए, और फिर बोसो किनार भी आपके लिए जायज़ नहीं है अगर खदशा है, डर है, क्योंकि अबू दाऊद की हदीस है, हदीस नंबर 2387, अबू हुरैरा रावी हदीस है, हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं अन्न रजुलन सअल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिल मुबाशरति लिस्साइम फरखस लह, एक आदमी अल्लाह के नबी से सवाल करता है रोज़े की हालत में क्या वो अपनी बीवी से मिल सकता है, बोसो किनार कर सकता है, अल्लाह के नबी ने उसको रुख्सत दी, कहा ठीक है मिल सकते हो। व अताहु आखिर फसअलहु, एक दूसरा आदमी आया उसने भी अल्लाह के नबी से यही सवाल किया, फनहा, अल्लाह के नबी ने उसको मना कर दिया। अब हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं फ़ैदल्लज़ी रख़्स लहु शेख़ुन, जो पहले शख्स आया था जिसने अपनी बीवी इसके बोसो किनार की इजाज़त दी थी, लहू शेखुन, वो बूढ़ा था, वल्लदी नहा, और जिसको अल्लाह के नबी ने मना किया वो जवान था। तो इससे ये मसला तो नहीं होता है कि जो बूढ़े हैं वो अपनी बीवी का बोसो किनार कर सकते हैं, जो जवान है वो नहीं कर सकते, नहीं। इससे ये मसला मालूम होता है कि जिसको अपने नफ्स पर कंट्रोल करने की ताकत है तो उसको बीवी से बोसो किनार की इजाज़त है, और जिसको खदशा है, डर है, उसको चाहिए कि अपनी बीवी से बोसो किनार ना करे, ख्वाह वो जवान हो या बूढ़ा हो। अगर कंट्रोल करने की सलाहियत है, उसको इस बात का यकीन है, सिर्फ बोसो किनार तक ही ये चीज़ महदूद रहेगी, तब तो कर सकता है, और उसको ये खदशा है बोसो किनार के बाद हम कफ़ारे की हद तक पहुँच जाएंगे तो उसके लिए मुनासिब नहीं है कि वह अपनी बीवी का बोसा ले। पाँचवा मसला, रोज़े की हालत में सर में पानी डाल सकते हैं, नहा सकते हैं। अबू दाऊद की हदीस है, हदीस नंबर 2365, अबू बकर बिन अब्दुर्रहमान बाज़ सहाबा से रवायत करते हैं लक़द रईत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल अर्ज, हमने अल्लाह के नबी को मकाम अर्श पर देखा, यसुब्बु अला रासी व हुवा सायमुन, आप अपने सर पे पानी डाल रहे थे और आप रोज़े से थे, मिन अल अतश औ मिन अल हर, उस दिन गर्मी बहुत ज़्यादा थी, उस दिन तपिश बहुत ज़्यादा थी। तो इससे ये मालूम हुआ कि कोई आदमी रोज़े की हालत में नहाना चाहे तो नहा सकता है, अपने सर पर पानी डालना चाहे तो डाल सकता है, इसी तरीके से अगर चाहे तो अपने सर पर गीला कपड़ा भी रख सकता है, क्योंकि हज़रत इब्ने उमर के बारे में आता है कि वो जब ज़्यादा गर्मी होती है तो रोज़े की हालत में अपने सर पर गीला कपड़ा रख, तो अगर कोई गीला कपड़ा रखना चाहे तो रख सकता है। बाज़ लोग कपड़े में बर्फ़ को लपेट करके अपने सर पर रख देते हैं, तो ये भी करना जायज़ है, कोई हर्ज की बात नहीं है। छठा मसला, रोज़े की हालत में खाना चखना भी जायज़ है, चख सकते हैं आप,
बाज़ हमारे घरों की ये हालात हैं, बाज़ घरों की, कि जहाँ मर्द बहुत सख्त होते हैं और वो बर्दाश्त नहीं करते कि बीवी खाने में नमक डाल दिया, नमक तेज़ कर दिया, नमक हल्का कर दिया, तो बीवी ऐसी औरत के लिए जायज़ है कि वो खाने को चख सकती है। और कुछ मर्द भी ऐसे होते हैं जो तबाख होते हैं, खानसामा होते हैं, जो होटलों में खाना बनाते हैं, वो रोज़े से होते हैं लेकिन खाना उनके लिए चखना ज़रूरी होता है, तो वो भी खाना चख सकते हैं और चखने के बाद उसको अंदर नहीं लेंगे बल्कि उसको फ़ौरन बाहर थूक देंगे। तो रोज़े की हालत में खाना चखा जा सकता है लेकिन फिर बाद में उसको उगल देना है, हलक के अंदर नहीं, सिर्फ ज़ुबान तक ही रखना है और टेस्ट लेने के बाद उसको थूक देना है। अगर अंदर लेंगे तो रोज़ा आपका टूट जाएगा। सातवां मसला, रोज़े की हालत में कुल्ली कर सकते हैं, बहुत तेज़ गर्मी है और हलक, इसी तरीके से होंठ सूख रहे हैं, ज़ुबान सूख रही है, तो ऐसी सूरत में कुल्ली करना जायज़ है। बुखारी में हसन फरमाते हैं, ला बासा बिल मगमगमा बिल मगमगा व तबर्रुद लिस्साइम, रोज़ेदार के लिए कुल्ली उसके लिए जायज़ है, वो कर सकता है, मज़मज़ा कर सकता है, तो ठंडे पानी से करना चाहे तो कर सकता है, कोई हर्ज की बात नहीं है। इसी तरीके से रोज़े की हालत में सर में तेल और कंघी कर सकते हैं। बुखारी में इब्ने मसूद से रवायत है कि रोज़े की हालत में सर में तेल डाला जाए और कंघी की जाए। बाज़ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि रोज़े की हालत में तेल नहीं डालना चाहिए, कंघी नहीं डालना चाहिए, ये बात बिल्कुल गलत है। इंसानों को चाहिए कि बन सवर के रहे, इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, अल्लाह खूबसूरत और खूबसूरती को पसंद करता है। इंसानों को चाहिए कि जानवरों की तरह ना रहें बल्कि सर में तेल डालें, अपने सर में कंघी करें और खूबसूरत नज़र आएँ। तो रोज़े की हालत में सर में तेल भी डाला जा सकता है, कंघी भी की जा सकती है। नवा मसला, रोज़े की हालत में थूक को निगला जा सकता है। कुछ लोग होते हैं कि उनको थूक ज़्यादा आता है और आमतौर से रोज़े की हालत में तो कभी कभी थोड़ा ज़्यादा थूक आता है, तो उस थूक को आप उगल भी सकते हैं और निगल भी सकते हैं, तो कोई मसला नहीं है। अगर कोई आदमी थूक निगल जाए तो कोई मसला नहीं है, क्योंकि बुखारी फतुल बारी के अंदर है अता से, वो कहते हैं अगर कोई थूक को निगल जाए तो उस पर कोई मसला नहीं है। तो मालूम ये चला कि रोज़े की हालत में थूक को निगला भी जा सकता है। दसवां मसला और आखिरी मसला, रोज़े की हालत में अगर मक्खी मुंह में चली जाए या गर्दो गुबार धूल मिट्टी अगर मुंह में चली जाए तो रोज़े का क्या हुक्म है? कभी कभी ऐसा होता है इंसान जा रहा है और अचानक कोई मक्खी आ गई या कोई मच्छर वगैरह मुंह में चला गया, या हवा चल रही है गर्दो गुबार मुंह में चली गई, तो आपका रोज़ा नहीं छूटेगा। फतुल बारी में हसन फरमाते हैं, इन दखला ज़ुबाब फलैसा शयुन अली, अगर मक्खी वगैरह मुंह में दाखिल हो जाए तो उस पर कोई नहीं है। इसी तरीके से अगर गर्दो गुबार चली जाए तब भी कोई मसला नहीं है, रोज़ा माना जाएगा। तो ये 10 चीज़ें थीं जो रोज़े की हालत में जायज़ हैं और जिनसे रोज़ा नहीं छूटता है। अभी और चीज़ें भी बाकी हैं, उसको इंशाल्लाह कल के दरस में आपके सामने पेश करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला हम सबको कहने सुनने के साथ तमाम बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।